वेलकम टू फनटेक। अगर आप ये वीडियो देख रहे हो इसका मतलब आपने मेरा मेन वीडियो ज़रूर देखा होगा, और अगर आपने ना देखा हो तो डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन में जाके वो वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा। और इस वीडियो को चलिए हम लोग कंटिन्यू करते हैं। और इस वीडियो में हम लोग इस फ़ोन को खोल के देखेंगे कि इसके कैमरा के अंदर का वो प्लेट जिसके ऊपर पिक्सल्स बैठा रहता है, उस प्लेट को हम लोग सामने से देखेंगे। तो लेट्स गेट स्टार्टेड। Too hard. But we were traveling the mountains just to find the loudest seas. We set down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. तो ये सब है इसका सब लेंस अरेंजमेंट्स जो मैं बोल रहा था। इसके अंदर यूवी फिल्टर है और भी कई सारे फिल्टर्स हैं। और ये अंदर से कुछ ऐसा दिखता है। और ये अपना कैमरा अपर्चर, और अब ये जो आप चमकता हुआ प्लेट अंदर देख रहे हो, ये है वो प्लेट जिसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे पिक्सल्स लेके ये प्लेट अंदर का बना हुआ है। और अब अगर आप मेरा मेन वीडियो नहीं देखे हो तो जाइए उसको भी देख लीजिए पहले डिस्क्रिप्शन में जाके। और थैंक यू इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर। फिर से मिलेंगे दूसरे किसी वीडियो में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।